यदि आपके घुटने से भी कड़कड़ की आवाज आती है, घुटने में काफी ज्यादा दर्द होता है, तो ये वीडियो खास आपके लिए है। 50 ग्राम खसखस लें, 50 ग्राम सफेद तिल लें और 100 ग्राम मखाना लें। अब इसको कढ़ाई में रोस्ट कर लें। रोस्ट करने के बाद इसको मिक्सी जार में डालकर महीन पाउडर बना लें और डिब्बे भरकर रख लें। अब इसका सेवन सुबह शाम 1-1 चम्मच करें। इसका लगातार सेवन करने से घुटने के दर्द में काफी राहत मिलती है।